तो हेलो गाइस, दिस इज अंकुश एंड यू आर वाचिंग दक्ष व्लॉग्स। तो ये अपनी खड़ी दन्नो यहाँ पे, और आज हम जाते हैं, शायद से जीएफआर जाएंगे। तो देखते हैं कि कैसा प्लान है। और अभी हमको हमारा एक फ्रेंड मिलेगा मधुबन चौक पे। तो नेक्स्ट रोल आपको मिलते हैं हम बाइक के ऊपर। तो स्टार्ट करें मेरे यार। तो ऐसे कि हम निकल चुके हैं और जा रहे हैं अपना मधुबन चौक। तो लेट्स सी कैसा मजा आने वाला है और कैसे हम मजे लेंगे। तो मिलते हैं आपको। चलो थोड़ा कुछ अपनी बाइक के बारे में तारीफ ही कर लेते हैं। तो जैसे कि आप लोगों को पता है मेरी 2019 डोमिनार यूजी है। तो सबसे बड़ी बात इस बाइक के अंदर वो हर एक फीचर्स है जो मेरे को चाहिए था। वैसे मेरे दिमाग में 3-4 बाइकें थी, जैसे KTM RC 390, ड्यूक 390, अपनी थंडरबर्ड 350, लेकिन बट जो ये अपनी डोमिनार थी ना, ये अपने बजट के अंदर वो सारे फीचर्स प्रोवाइड कर रही थी जो मेरे को चाहिए थे। तो और वैसे भी 2017 मैंने डोमिनार चलाई थी, उसमें थोड़ी वाइब्रेशन थी, लेकिन जब इसकी टेस्ट ड्राइव ली, ओ माय गॉड, दिस इज बेस्ट इन हिज क्लास। सो अब चलते हैं फटाफट मेरे दोस्त के पास, वो वेट कर रहा होगा हमारा। तो अभी हमें ये रोहिणी वाला फ्लाईओवर है ना, जो सीधा आगे जाके अपना पीरागढ़ी की साइड जाता है, तो उस वाले फ्लाईओवर पे है। तो मैं तुमको ये बताना चाहता हूँ कि ये मेरी फर्स्ट राइड है। ये मेरी फर्स्ट राइड है, मतलब एज प्रोफेशनल, एज अ बाइक प्रोफेशनल, एज अ मोटर ब्लॉगर, ये मेरी फर्स्ट राइड है। तो आई होप बेस्ट कि ये मेरी राइड सक्सेसफुल रहे और मेरे को बहुत ज़्यादा मज़ा आए, क्योंकि अभी तो मुझे ये सोच लो यार, इतना मज़ा आ रहा है ना। आई एम फीलिंग सो ब्लेस्ड, सो हैप्पी टू चूज माई पैशन। I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the. तो वो खड़ा मेरा भाई, मेरा यारा साहिल, मेरी जान, मेरा राइडिंग पार्टनर। तो हेलो, कैसा है भाई? तो ये रहा अपना दोस्त साहिल, जो है अपनी थंडरबर्ड पे, और आपका भाई अपनी डोमिनार पे। तो लेट्स गो ऑन। Heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room.
my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption. Breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out. Be carefree lately, yeah. Just kicking up daisies. Got one too many quarters in my pockets. Counting like the 4-leaf clovers in my locket. Untied laces, yeah. और तो गाइस आज आपको वीडियो अच्छी लगी होगी मेरी, और अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना और न्यू सब्सक्राइबर सब्सक्राइब कर देना प्लीज़। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।